परसेंटेज चैप्टर के सवाल। अगर परसेंट में कुछ चीज़ दिया हो तो उसकी पहले फ्रैक्शन देखते हैं कितना होता है। जैसे 37.5% की फ्रैक्शन होती है 3/8, तो इसमें जो नीचे की वैल्यू होती है वो होती है हमारा ओरिजिनल वैल्यू, मूल संख्या, और जो चेंजेस होते हैं वो ऊपर लिखी जाती हैं, जो परसेंटेज रिजल्ट होते हैं उसके। तो सवाल में देखते हैं कि किसी संख्या को उसके 16 सही 2/3% से जोड़ने पर प्राप्त संख्या 4956 है, तो संख्या ज्ञात करें। तो फ्रेंड्स, इस सवाल को अगर हम बाय प्रोसेस लेके देखते हैं तो जैसे लेट द नंबर x, तो x में x का 16 सही 2/3% जोड़ने पे हमें 4956 प्राप्त होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो 7x/6 = 4956, तो x का वैल्यू इससे हमारा आ जाएगा 4248। अगर इसको अगर कम्पिटिटिव व्यू से देखें तो बहुत लॉन्ग प्रोसेस है, ये लंबा टाइम लेगा, और चूँकि कंपटीशन के सवाल में इतना टाइम होता नहीं है, तो देखते हैं इसका शॉर्ट मेथड। जैसे 16 सही 2/3% की फ्रैक्शन होती है 1/6, तो 6 हमारा हो गया मूल मान 6 यूनिट। तो देखिए 6 यूनिट में और चेंजेस जो होते हैं वो ऊपर लिखा जाता है, तो 6 यूनिट में 1 यूनिट जोड़ना है, तो 6 यूनिट में 1 यूनिट जोड़ेंगे तो होता है 4956 सवाल के हिसाब से। तो 7 यूनिट बराबर हो गया हमारा 4956, तो 1 यूनिट हमारा हो गया 708, तो 6 यूनिट हमारा हो जाएगा 708 गुना 6, चूँकि मुझे निकालना है 6 यूनिट का वैल्यू जो हमारा मूल मान है, तो ये हो जाएगा हमारा 4248, और ये हमारा आंसर हो गया। हमारा अगला सवाल है, यदि किसी संख्या में से उसका 6 सही 2/3% घटाने पे 5670 प्राप्त होता है, तो संख्या ज्ञात करें। तो देखिए फ्रेंड्स, 6.2/3% का फ्रैक्शन होता है 1/15, यानी 15 यूनिट में 1 यूनिट घटाएंगे तो हमारा 5670 आता है। तो 14 यूनिट हमारा हो गया 5670, तो 1 यूनिट हमारा हो गया 405, और मूल मान मेरा है 15 यूनिट। तो 15 यूनिट की वैल्यू हो जाएगी 15 गुना 405, हमारा 6075। अगला सवाल देखते हैं, यदि किसी संख्या को उसके 11 सही 1/9% से जोड़ने पर 900 प्राप्त होता है, तो वो संख्या ज्ञात करें। तो देखिए फ्रेंड्स, 11 सही 1/9% की फ्रैक्शन होती है 1/9, तो कह रहा है कि 11 सही 1/9% से जोड़ने पर, यानी 9 यूनिट में हमारा चेंजेस जोड़ना या घटाना, तो जो वैल्यू होता है वो ऊपर वाला यूनिट होता है। तो 9 यूनिट में अगर 1 यूनिट जोड़ेंगे तो हमारा 10 यूनिट हो जाएगा, जो सवाल में डिनोट कर रहा है 900 को, तो 1 यूनिट हमारा हो जाएगा 90। तो हमारा जो मूल मान है 9 यूनिट जो मुझे ज्ञात करनी है, तो 9 यूनिट की वैल्यू हो जाएगी 9 गुना 90 बराबर 810, जो हमारा आंसर हो गया। अगला सवाल देखते हैं, यदि किसी संख्या में 930 जोड़ा जाए तो वह संख्या अपने का 444 सही 4/9% हो जाती है, तो संख्या ज्ञात करें। तो 444 सही 4/9% की फ्रैक्शन हो जाएगी हमारी 40/9। और तो देखिए फ्रेंड्स, 9 में कितना जोड़ेंगे तो 40 आ जाएगा, तो 9 में 31 जोड़ेंगे तो 40 आ जाएगा, ठीक है। और सवाल के हिसाब में जोड़ने में कह रहा है 930, तो 31 यूनिट हमारा डिनोट कर रहा है 930 को, तो 1 यूनिट हमारा हो जाएगा 30, तो 9 यूनिट मेरा मूल मान है ये 9 यूनिट, तो 9 यूनिट की वैल्यू हो जाएगी 9 गुना 30 = 270। अगला सवाल देखते हैं, यदि किसी संख्या में 64 जोड़ने पर वह संख्या अपने का 157 सही 1/7% हो जाती है, तो वह संख्या ज्ञात करें। तो 157 सही 1/7% की फ्रैक्शन हो गई 11/7, तो 7 में कितना जोड़ेंगे तो 11 यूनिट होगा, तो ये 4 यूनिट, तो 4 यूनिट हमारा शो कर रहा है 64 को, तो 1 यूनिट हमारा हो जाएगा 16, तो 7 यूनिट की वैल्यू हो जाएगी 16 गुना 7 112। तो फ्रेंड नेक्स्ट सवाल, आयत की लंबाई 37 सही 1/2% बढ़ा दी जाए तथा चौड़ाई 20% कम कर दी जाए, तो क्षेत्रफल में परसेंट परिवर्तन ज्ञात करें। तो देखिए फ्रेंड्स, 37.5% की फ्रैक्शन होती है 3/8, तो 37.5%
लंबाई बढ़ा दी गई, यानी 8 यूनिट पहले लंबाई थी तो 3 यूनिट लंबाई बढ़ गई। तो पहले लेंथ थी 8 यूनिट तो अब हो गई है 11 यूनिट। और देखिए 20% की फ्रैक्शन होती है 1/5। तो पहले चौड़ाई थी 5 यूनिट तो अब 1 माइनस हो गई, पहले चौड़ाई 5 यूनिट थी तो अब हो गई 4 यूनिट। तो जो मूल क्षेत्रफल था वो लंबाई गुना चौड़ाई 40 एरिया हो गया और वर्तमान में हो गया 11 चौक 44 एरिया हो गया। तो देखिए यहाँ परिवर्तन हो रहा है 4 यूनिट का। तो 4 यूनिट का परिवर्तन हो रहा है तो परसेंट परिवर्तन निकालना होगा। तो 4 और बटा में जो मूल एरिया था, जो शुरू का एरिया था, चूंकि परसेंट की गणना तो उसी पे होती है जो हमारा मूल मान होता है। तो 4/40 गुना 100 तो ये हो जाएगा 10% का परिवर्तन हो गया।